मु तितली स्वागत करुच्ची आपण मानक तितली गुड लाइफ यूट्यूब चैनल को केमती अच्छा आपण मैंने आशा करुच्ची आपण मैंने भल थे मु भी बहुत भल अच्छी बबुला मु आसलु तालचेर किसी कम किंतु अधा बाटर आमको खबर मिलला कि रोड ब्लॉक अच्छी तो आम जापरूनी तालचेर एफसीआई सार कारखाना गोटे मेसीन लगे जो मेसीनटा कि ये रोड बाटे आसूची से सब रोड ब्लॉक होपर्यंत से गाड़ीटा पास न कर गाड़ी मोटर जापार ना कहीं से मेसीनटा बहुत ओजन अच्छी आ बहुत हाइट्र भी तो से रोड ब्लॉक अच्छी से मेसीनटा आज को हम 4 मास हम यही रोड रे ही अच्छी जापार आपण मैंने देखिए मु जो जगार अच्छी यहाँ हूँ ब्रिज नॉर्मल ब्रिज रे आम जावास करूँ कि से गाड़ीटा एत बड़ जे तापाई स्वतंत्र रास्ता करने को पड़ा से ब्रिज को काटिके रास्ताटी बना देखिए से बड़ गाड़ी जीवाई ये रोडटी बना तो 2 मास है से गाड़ीटी एठी ही थिला इतने आगे थिला ये रोडटा बना सारा पर ब्रिज रे रोड बना हेलारू ही से गाड़ीटा आज बाहर तो से आम जापारू चीन रु आसी से गाड़ी जलपथरे पारादीप आसिक पहुँची पारादीप रु से गाड़ी रे से मेसीन टी लोड होना तालचेर पर्यंत आसी पर्यंत पहुँची पानी गाड़ी पहुँचा को आहुरी निहाती 15-20 दिन लगे जेहेतु से मेसीनटा बहुत ओजन धीरे धीरे गाड़ी जाऊँगी जोड़ा कि आपण मैंने आगे देखिए अरे बाप रे धीरे केमती रास्ता पूरा ब्लॉक कर गाड़ी जीवाई कितने बड़ गाड़ी बड़ गाड़ी देखु केते चकआर बाप रे धीरे ने
ओके आसीथिलु तो काम रे किंतु काम करी हेलानी जाई हेलानी तो एबे आमे घर को फेरुचु।